आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। भारतीय जनता पार्टी ने अपना 42वां स्थापना दिवस मनाया। दीनदयाल उपाध्याय स्मारक पर पुष्पांजलि अर्पित कर शहर में रैली निकाली। भारतीय जनता पार्टी आज अपना 42वां स्थापना दिवस मना रही है। बीजेपी के मुताबिक इस बार उनका स्थापना दिवस इसलिए भी खास होने वाला है क्योंकि वे पूरे देश में केंद्र की जन कल्याण योजनाओं को समाज के हर तबके वो तो यहाँ आएंगे ना सब इनको धक्का देना वाला राष्ट्र भैया सबकी फोटो आनी चाहिए, ऐसी कोशिश करो। भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद। सबके बालों पे ये ध्वज लगाना है पार्टी का जो दे रहे हैं, और यहाँ से दिल्ली के रूप में स्वामी कॉम्प्लेक्स पर सभी चलेंगे और वहाँ पे मोदी जी का स्थापना दिवस पर भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, बीजेपी जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, चप्पा चप्पा भाजपा झंडे। पार्टी का 42वां स्थापना दिवस है। यह विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है। इसने अपने विकास की यात्रा में कई जगहों उलझनों को, कई कठिनाइयों को झेला है। मूल रूप से तो 1951 में भारतीय जनसंघ के रूप में इसकी स्थापना हुई। यात्रा लंबी चली, इमरजेंसी के दौरान भी संघर्ष किया और इमरजेंसी के बाद पार्टी के आज 42वें स्थापना दिवस को हम सब लोग भारतीय जनता पार्टी अजमेर शहर जिला के लोग यहाँ पर मनाने जा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी का जो सफ़र है 1950 से शुरू हुआ वैसे तो, लेकिन विभिन्न चरणों में होते हुए जब भारतीय जनता पार्टी की मुख्य रूप से स्थापना 1980 में हुई, उससे लेकर के आज 42 साल हो रहे हैं। और भाजपा पार्टी के स्थापना दिवस के अवसर पर मैं सभी कार्यकर्ता, नेता, पदाधिकारी सभी को शुभकामनाएं देना चाहूँगा। आज ही के दिन 1980 में भारतीय जनता पार्टी का गठन हुआ था। वैसे 1950 के दशक से पार्टी चल रही थी, लेकिन विलय जब भारतीय जनता पार्टी बनी तो 1980 में 6 अप्रैल के दिन इस पार्टी का गठन हुआ। और एक बहुत बड़ा अधिवेशन मुझे अच्छी तरह से जानता जब मैं छोटा। किशनगंज थाना क्षेत्र में चोरों के हौसले बुलंद। चोरों ने अब मंदिरों को बनाया निशाना। चोरों के हौसले बुलंद। पिछले कुछ दिनों से मकानों के साथ साथ मंदिरों में भी दान पेटी ही चोरी हुई। अपने बोलेश्वर शिव मंदिर शॉपिंग सेंटर शास्त्री नगर के पीछे स्थित है। दिनांक 3 तारीख को सवेरे प्रातः जब हमारे पुजारी श्री सोनू जी 5 साढ़े 5 बजे आते हैं आरती करने के लिए, जो ही उन्होंने देखा कि इधर वाला ये मंदिर का जो ताला टूटा हुआ था, कुंदे सही थी, ताला भी गायब था, कुंदे सही थी गायब था, मतलब टूटा हुआ पाया गया। उन्होंने तुरंत उसी समय मंदिर के जो भी पदाधिकारी थे, कार्यकारिणी थी, उनको सूचित किया। मैं स्वयं भी आया सुबह, यहाँ आके देखा तो ताला टूटा हुआ था। जो दान पात्र रखा है उसका भी ताला टूटा हुआ था। उसमें तो राशि थी और उसका अनुमान तो लगाया नहीं जा सकता, लेकिन जैसा भी अनुमान है कि हर 6 महीने में हम दान पात्र खोलते हैं तो कम से कम 10 से 15 हज़ार रुपये इसमें निकलते हैं। इस बार कोरोना की वजह से थोड़ा विलम्ब था तो ज़्यादा भी राशि हो सकती है, तो वो टूटा हुआ पाया गया।
कुछ सिक्के बिखरे हुए थे। तो हमने तुरंत कृष्णगंज थाने में फ़ोन किया, तत्काल 2 पुलिस वाले आ गए। उसके बाद एएसआई साहब आ गए गाड़ी लेके। उन्होंने सारा मौका मुआयना किया और मौका मुआयना करके उन्होंने भाई रिपोर्ट लिखा। हमने रिपोर्ट कर दी। हमारे मंदिर के सेक्रेटरी श्री ओम जी ने पे अपनी इस मंदिर की रिपोर्ट कृष्णगंज थाना में लिख दी है। सर और कुछ हुआ है? और कुछ नहीं हुआ, बस ये आप गनीमत समझिए कि जो हमारा मंदिर ये ट्रांसपेरेंट है, सामने से बिल्कुल खुला है। जी जी। अगर इस वजह से वो अंदर निज मंदिर में नहीं घुस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय जनता पार्टी के 42वें स्थापना दिवस पर स्वामी कॉम्प्लेक्स में कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीजेपी के 42वें स्थापना दिवस के मौके पर बुधवार को अजमेर के सूचना केंद्र स्वामी कॉम्प्लेक्स में कार्यकर्ताओं, मंत्रियों, सांसदों और विधायकों को मन की बात कार्यक्रम के तहत संबोधित किया। और परिवर्तन लाने के लिए पूरी ताकत के साथ काम करेंगे। यहाँ आज के दिन हम सभी मां स्कंद माता की पूजा करते हैं। हमारी पार्टी सिर्फ राजनीतिक दल के रूप में नहीं जानी जाती, इसका सामाजिक पक्ष भी उजागर हुआ है। और कोरोना काल हम हर एक प्रदेश में अपने आप को स्थापित करने के लिए अग्रसर हैं। हम जब यात्रा की बात करते हैं तो मैं यह भी बताना चाहूंगा कि आदरणीय प्रधानमंत्री उनको भी हमारे 402 सांसद और राज्यसभा में 1988 के बाद 100 का आंकड़ा पार कर, और अगर एनडीए की सरकार बनाए तो 18 राज्यों में हमारी सरकार है। राष्ट्रीयता से ओतप्रोत तो थी, ये तो हमारा फल विचार, लेकिन अब पार्टी की छवि ये गरीबों की पार्टी है, ये समाज के अंतिम पायदान पर खड़े। राजस्थान क्रीड़ा परिषद की अध्यक्ष व विधायक कृष्णा पूनिया ने खिलाड़ियों को बढ़ावा देने के लिए भामाशाह की अहम भूमिका निभाई। राजस्थान क्रीड़ा परिषद की अध्यक्ष व विधायक कृष्णा पूनिया ने कहा कि खेल एवं खिलाड़ियों को बढ़ावा देने के लिए भामाशाह अहम भूमिका निभाए। क्रीड़ा परिषद की अध्यक्ष पूनिया आज अजमेर प्रवास के दौरान अजमेर क्लब में पत्रकारों से औपचारिक बातचीत कर रही थी। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री की बजट घोषणाओं के अनुसार जिला मुख्यालय व जिम की स्थापना की जाएगी एवं बजट घोषणाओं को धरातल पर लागू करने का कार्य प्रारंभ कर दिया है। जैसे बजट घोषणा थी पीछे और उसी अनुरूप काफ़ी विधायकों की डिमांड्स भी रही। हम ब्लॉक स्तर पर भी स्टेडियम तैयार कर रहे हैं, तो क्योंकि एक ब्लॉक स्तर पे जितना एथलीट को सुविधाएं चाहिए और उसके बाद एथलीट को अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी चाहिए होती हैं, एक्सपोजर चाहिए होता है, तो उसको ब्लॉक छोड़ना ही पड़ता है। तो ब्लॉक स्तर के जितने जिस लेवल तक की हमें फैसिलिटी चाहिए उसे हम डेवलप कर रहे हैं और मेजर ध्यानचंद जी के नाम से हम वो स्टेडियम तैयार कर रहे हैं। और इसमें काफ़ी हमारे जो MLAs हैं वो आगे आए हैं, इसके ऊपर हमारा काम ऐसा क्योंकि वो प्रॉपर्टी जो है वो उनकी है, अपनी यूनिवर्सिटी की है और क्रीड़ा परिषद के साथ ऐसी कोई उनके विचार अभी तक तो हमारे पास वहाँ तो स्पोर्ट्स की फैसिलिटी बिल्कुल नहीं है। मतलब अगर कोई खिलाड़ी चाहिए वो आएंगे तो उनकी सहयोग करेगी क्रीड़ा परिषद, अगर कोई डिमांड करते हैं यूनिवर्सिटी की तरफ। ओलंपिक जो होने हैं उनमें कोरोना काल के कारण हम देरी हुई उसमें और अभी बिल्कुल व्यवस्था ठीक है, लेकिन एग्ज़ाम फाइनल एग्ज़ाम स्टूडेंट्स के हैं और गर्मी काफ़ी है। उसके तुरंत बाद हम अपने जिला क्रीड़ा प्रदेश क्रीड़ा परिषद में और हमारे जो जिला क्रीड़ा परिषद पे जो DSOs हैं उन सबके साथ मीटिंग रखी है और हम जुलाई के बाद में ये करवाने की हम मंशा रखते हैं। एक तो मेरा निरीक्षण जो था कि जो राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद के अंदर जो हॉकी की एकेडमी चल रही है उसमें मैंने पहले भी विजिट किया था, काफ़ी अच्छा वो एकेडमी मेंटेन चल रही है और एथलीट्स वहाँ से हमारे इंडिया कैंप में भी गए हैं। और दूसरा ये है कि मैंने दोनों स्टेडियम का जो दौरा किया है
कोतवाली थाने में 10 लाख की धोखाधड़ी का मामला सामने आया। हीरो लेकर आया भाई। देख ले एक बार, चेक कर लो। तीसरा मामला यह है, श्री सत्यनारायण हाल केंद्र अधीक्षक गुजराती उच्च माध्यमिक विद्यालय अजमेर द्वारा दिनांक 5/4/2022 को उपस्थित थाना होकर दर्ज कराया कि परीक्षा केंद्र पर कल विज्ञान विषय की परीक्षा थी, जिसमें एक बालक द्वारा अनुचित सामग्री रखकर नकल करता हुआ पाया जाने पर उसको पकड़ा गया है और अवैध सामग्री उनके द्वारा जब्त कर थाना हाजापर उपस्थित होकर रिपोर्ट पेश की, जिस पर 3/6 राजस्थान सार्वजनिक परीक्षा अनुच्छेद साधन प्रयोग अधिनियम 1992 में दर्ज कर तफ्तीश श्री अनिल कुमार हेड कांस्टेबल के नाम की गई है, जो अनुसंधान जारी है। थाना क्षेत्र में LIC कॉलोनी में अज्ञात चोरों ने चोरी की वारदात को दिया अंजाम। क्या मामला है, वो कैसे दर्ज कराया? ये कल एक परिवादी है यश भार्गव सनोप रघुराज जी, ये दिल्ली में रहते हैं। इनका एक मकान है LIC कॉलोनी में, मकान नंबर है 93 LIC कॉलोनी वैशाली नगर है जी। इनको इनके पड़ोसियों ने बताया कि आपके मकान के ताले टूटे हुए हैं, तो ये कल घर पे आए, इन्होंने घर चेक किया तो मकान के कमरों के ताले टूटे हुए हैं और कुछ सामान इनका चोरी हुआ है। सामान के बारे में इनसे पूछताछ की, क्या सामान है, तो बोले सर अभी मैं आपको बाद में लिस्ट बना के दूंगा सामान मेरा क्या क्या हुआ है। और ये मकान काफ़ी टाइम से सूना पड़ा है, ये दिल्ली में शिफ्ट है, वहीं रहते हैं, मकान खाली है। ये मकान है यश भार्गव है, LIC कॉलोनी रहते हैं, मकान 93 नंबर मकान है, मकान नंबर है। ये दिल्ली शिफ्ट हो गए हैं, मकान खाली है, ताला लगे रहते हैं। फुटेज है इनके पास, इन्होंने फुटेज के लिए भी कहा, कैमरे चेक कर रहे हैं तो CD बना के पेश कर देंगे। जैसे भी होगा CD के हिसाब से अगर मुलजिम ट्रेस होते हैं तो तलाश कर की जाए। आपका नाम? मोइनुद्दीन ASI, थाना किशनगंज। अजमेर भाजपा के 42वें स्थापना दिवस के अवसर पर क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, 100 टीमें लेगी भाग। अजमेर भारतीय जनता पार्टी के 42वें स्थापना दिवस के अवसर पर क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें 100 टीमें लेगी भाग। राहुल जसवाल ने युवा मोर्चा पदाधिकारियों ने पत्रकार को संबोधित किया। बताया कि आज अपने भारतीय जनता पार्टी का स्थापना दिवस है और कल 7 तारीख को भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा का स्थापना दिवस है, तो उसी के उपलक्ष्य में भारतीय जनता युवा मोर्चा शहर जिला अजमेर द्वारा क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन रखा गया, जिसके अंदर प्रत्येक वार्ड स्तर के ऊपर टूर्नामेंट है। प्रत्येक वार्ड से टीमों ने पार्टिसिपेट करा है। लगभग 100 टीमें हैं जो इसके अंदर पार्टिसिपेट कर रही है। इसके अंदर 51 रुपये एंट्री फीस रखी है, विजेता को 21,000 रुपये है और प्रत्येक खिलाड़ी जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है सबको युवा मोर्चा की तरफ से एक टी-शर्ट है। इस पूरे आयोजन का जो उद्देश्य है वो उद्देश्य ये रखा गया है कि पिछले कोरोना काल के अंदर जो युवा है उनका खेल कूद के अंदर रुझान है जो थोड़ा सा कम दिखाई दिया, तो उसी चीज़ को देखते हुए जो युवा वर्ग है उनका रुझान खेल की तरफ बढ़े और वो कहीं ना कहीं अपने शारीरिक के ऊपर भी ध्यान दे। उस चीज़ को देखते हुए ये वाला जो क्रिकेट प्रतियोगिता है ये रखी गई है, जिसका शुभारंभ कल 7 अप्रैल को होना है। अपने लक्ष्मी पैलेस मोती विहार के अंदर ग्राउंड है द बैटल फील्ड करके, वहीं पे इसका शुभारंभ है। और इसके अंदर लगभग 100 वार्ड हैं, 100 टीमें हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट करा है। 80 वार्डों की टीमें हैं और उसके अलावा जो फेराफेरी गांव है जो अपने विधानसभा क्षेत्र में अजमेर जिले के अंदर आते हैं, उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया। टीम में कितने खिलाड़ी हैं? एक टीम के अंदर लगभग 11 खिलाड़ी रहेंगे, 8 जने खेलेंगे, 3 जने एक्स्ट्रा में। खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज। आपकी YouTube न्यूज चैनल को अभी लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।